वदम यथा ह्य भगवत विबुधकलात्यये वन हू प्रैक्टिसेस वर्णाश्रम धर्म परफेक्टली फॉर 100 लाइव्स गेट्स अटेन्स द पोजिशन ऑफ लॉर्ड ब्रह्मा. One who is more qualified attains the position of Lord Shiva, but the devotees of Lord Vishnu who performs Akinchana Bhajana, they gets the chance to attain the abode of Lord Vishnu or Sriman Narayana or Krishna directly. They do not have to go through this troublesome procedure. But Brahma or Shiva gets chance to attain these positions once their period is over. Lord Shiva goes on to explain that fruitive activities are so complicated that sometimes what happens, the performer who performs positive punya karma gets in narak, in the sense of hell, whereas one who performs bad karma ends up getting heaven. The good examples, as we know, is Pandavas and Kauravas. Pandavas, what happened, the Yudhishthira Dharmaraj, who was very much adorned to truthfulness, he ended up seeing hell because he refused to say Ashwatthama Hata Kunjara to in the association of Lord Krishna. But whereas Kauravas, because of austerity of their mother as well as because of their heroic death in the war field, they ended up attaining heaven planets. So this punya karma and papa karmas are so complicated. So it's far better to perform Nirguna Bhajana. This gives all the fruit of one's endeavor. So Lord Shiva gives that beautiful poem to these Prachetasas, and Prachetasas then goes on to perform austerities underwater, in a underwater sea. So in that sea, they performs austerity for several thousands of years. Once when the Lord Vishnu gets pleased, he appears on the scene and he greatly praises their austerity. He also praises austerity, celibacy, as well as the universal brotherhood they have displayed. Now these things matters very much to us, because we, as a brothers and sisters living in this small community or under the guidance of our own spiritual masters, but unless we show our universal brotherhood, unless we show our magnanimous character, we too ended up getting partaken by this maya. So this ISKCON Swami Maharaj gives a very beautiful example in this connection. What happens, the honeybees roams around the world to collect honey from different flowers, and once the honeycomb gets filled up, they start eating that honey. In the process of eating that honey, they ended up touching the honeybee next to them. So afraid of those honeybee, they start stinging each other. Because of stinging each other, they end up dying then and there. So we too, in the process of enjoying this madhurupi harinam, we too ended up doing offenses to one another, and we too ended up going away from devotional service. So Sriman Narayan, who appeared on the scene, he greatly praises the qualities of those brothers, as well as he praises the universal brotherhood they have displayed. He also praises the celibacy that they have shown, because the purity of this bhakti or the austerity greatly depends on these regulative principles. There are some examples in Srimad Bhagavatam which describes these regulative principles. There was a student who was living in Gurukul ashram. Once there was so much flood came. In the flood, there came a small dead body of a girl. Some villagers caught hold of it and brought inside the guru's ashram and kept it. The student who went out to fetch the woods, he came back and he saw that there is a dead body of the girl. First he saw from a distance, then he came close, then finally he lost his consciousness and ended up copulating with that dead body. And finally he came to his senses, he repented, alas, because of my
this sense gratification, uncontrolled sense gratification, I ended up cooperating with the dead body of a girl. So these senses are very strong. Bhagavatam says one should be very careful even to sit with one's own mother, brother, one's own mother or sister or daughter. The senses can capture anyone's fate. There is one more example in Srimad Bhagavatam towards the end of 9th canto, where there is the ruling of Dasharatha's ancestors were happening, and in the kingdom there weren't rain for a long time. So the ministers advised him to bring one Naishtik Brahmachari from forest. His name is, I guess, Shingi. Rishashringi. So Rishashringi was to get him to this kingdom. What did they do? They sent a beautiful girl to this Rishashringi. Now this Rishashringi is very Naishtik Brahmachari from childhood. Actually, what happened is with his father, the mother cheated him, and they ended up separating. His father was so averse to women that even the river which flowed near his ashram, it took a long wide turn and went away from his ashram. Even the because river itself is represent women, so the river itself was afraid to go near his ashram. So when these women came, this Rishashringi was first of all was very amazed to see these women, because in his life he never saw women. When these women were seen, he went and reported his father. The father told, be careful, do not go mingle with them. So finally, these ladies allured him and took him to their kingdom. When he entered the kingdom, the king told that we are lacking the rain for a long time, so we requested your presence to perform yagya. So he surprisingly looked out, and rains immediately started to pour down. So this is the power of austerity of a brahmachari. So if you all can do this level of brahmacharya, then this is the power. Even this matters in our day-to-day practice as well. Then there is a third example. But this Rishashringi eventually lost his consciousness, and he ended up living with this kingdom, and he lost his spiritual practice as well. But the third example, which comes towards the end of 9th canto, is this. There was one disciple who was living in the ashram of Guru. He lived just like Brahmachari Gurukule Vasandantro Gurorhitam. That means to live, qualities of a disciple is to live just to satisfy the Guru. So once what happened, he was given the service to guide and guard the cows in the cow shed. One night, what happened, a tiger charged this cow shed, and it was about to take down one cow. So this disciple took out the sword and is swung in the air. So immediately some abnormal sound came, and this tiger left away. But in the morning, as soon as he woke up, he saw this cow was beheaded. He informed his guru. Guru came and he was very much shocked. He cursed this disciple. You go and be born as less than Shudra, because you have killed a cow. But this student gathered his intelligence, and he started to roam around without having an attachment, chanting on the holy name without fail. And finally he attained kingdom of God. So this austerity, or this example, shows us how the unfavorable condition can be turned as favorable condition for the attainment of bhakti. So these are some of the regulative examples which are given in from 1 to 9th cantos, which will serve us to understand the 10th canto, which is Rasatattva Vichar. All these days we have discussed Rasatattva Vichar, but it also takes its own qualifications. Otherwise, anadhikar chesta will happen. So, with this, I want to end up my small discourse. Vancha kalpataru bhishya kripa samvidya vichya patanam paham bhishya.
Vrindavan? Aja. ओम ज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः वाञ्छाकल्पद्रव्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नित्यानन्दमस्तुभ्यं प्रेमानन्दवरदायिने कलौ कल्मषनाथाय जानवाय पताय नमः नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदाय ते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिविषये नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सर्वप्रथम अपने गुरुपाद पद्म ओम विष्णुपाद स्तोत्र भक्ति वेदांत श्रीधर गोस्वामी श्रील गुरु महाराज के चरण कमलों में अनंत कोटि साक्षांग दंडवत ज्ञापन करते हुए उनसे अहेतु की कृपा वांछा करता हूँ। तदुपरांत अपने समस्त रूपानु गुरुवर्ग के चरण कमलों में अनंत कोटि दंडवत ज्ञापन करता हूँ। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी के चरणों में मेरा यथा योग्य दंडवत प्रणाम। हम पिछले कई दिनों से श्री गुरु महाराज जी के श्रीमुख से श्रीमद् भागवतम की महिमा श्रवण कर रहे हैं। तो कल हमने गुरुदेव से सुना कि जो एक श्रीमद् भागवतम के अंतर्गत एक श्लोक आता है महद विचलनम निर्णाम गृणाम दीन चेतसाम निश्रेषाय भगवान अन्यथा कल्पते क्वचित, कि इस श्लोक के अंतर्गत बताते हैं कि जो भगवान के शुद्ध भक्त है, वैष्णव है, जो साधु है, वे जो उनका चलना फिरना या जो उनका यात्रा करना, जो गृहस्थ लोग है, दीन लोग है, उनके घर पे जाना, उनका उद्देश्य क्या होता है? उनका उद्देश्य होता है कि जो ये जो दीनहीन ग्रस्त भक्त है, ये तो आश्रम में नहीं जा सकते, साधु संग बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या है, घर में फंसे हुए हैं। तो जो साधु लोग हैं क्या करते हैं, उनके पास जाते हैं, उन्हें हरि कथा सुनाते हैं और उनके द्वारा प्रदत्त धन या फिर जो भी कुछ भी देते हैं वो क्या करते हैं, ठाकुर सेवा में लगाते हैं। तो इसी के उदाहरण स्वरूप गुरुदेव ने कल एक बहुत अच्छी एक वो भी बताई थी, एक कथा कि एक साधु था, वो किसी गांव में क्या करता था, गांव में जाता था। तो गांव में जैसे वो हर किसी के घर में भिक्षा लेता था, तो वहाँ पे एक बूढ़ी औरत का भी घर पड़ता था। तो जैसे उस बूढ़ी के घर जाता भिक्षा आमदे ही, तो वो बूढ़ी क्या बोलती कि इतने अट्टे खट्टे हो तुम और जो है क्या करते हो, भीख मांगते हो, तुम्हें शर्म तो नहीं आती, निकलो यहाँ से। अब एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, रोज ऐसे ऐसे वो साधु उनके यहाँ पे आने लगा। तो वो क्या किया, वो बूढ़ी को एक दिन इतना गुस्सा आया, वो क्या कर रही थी, जो कंडे है गोबर को पात रही थी। तो हाँ जो वो क्या कर रही थी, अपने घर को, अपने आंगन को क्या कर रही थी, लीप रही थी गोबर से। तो जैसे ही साधु ने बोला कि भिक्षा दे ही, तो उस औरत ने क्या किया, बूढ़ी उसने वो जो हाथ में जो कपड़ा था गोबर से सना हुआ, वो साधु के ऊपर क्या कहना फेंके मारा। और जैसे ही फेंका तो साधु ने क्या बोला कि चलो भाई, और दिन तो कुछ नहीं देती थी, आज तो उसने ही दिया, इसी से काम चल जाएगा। उसने क्या किया, उसका कपड़े को अच्छे से धोया, उसका क्या किया, उसका बिल्कुल साफ किया, उसकी क्या करी, बत्ती बनाई और रोज क्या किया, ठाकुर की उससे सेवा करी, ठाकुर की आरती इत्यादि की। तो जैसे ही साधु उसकी प्रदत्त वस्तु को ठाकुर की सेवा में उसने नियुक्त किया, तो क्या हुआ, उस बूढ़ी का जो चित है वो क्या हुआ, एकदम से परिवर्तन हो गया। उसे फिर क्या हुआ, अपने ऊपर ग्लानी होने लग गई कि मैंने क्या कर दिया कि मेरे दर पे साधु आया, क्यों जो कि साधु का जो क्या है समागम बहुत दुर्लभ है, ऐसा साधु मेरे द्वार पर आया, मैंने क्या किया, उसका अपमान करके भगा दिया। अब जैसे ही वो साधु अगले दिन आया, उसके घर में आने से पहले क्या, वो जो बूढ़ी औरत है वो इतनी उत्कंठित है, साधु को देखकर बोला, उसे प्रणाम किया कि आप हमारे घर पे आना। अब साधु ने भी विचार किया कि कल तक तो इसने मुझे इतना अपमान किया, आज जो बुला रही है, पता नहीं क्या बात है। अब जैसे ही वो साधु उनके यहाँ आई, तो उनका बड़ा साधु सा सत्कार किया, सम्मान किया। जब सम्मान किया तो बस इसी
कथा से हमें ये शिक्षा मिलती है कि जो साधु लोग होते हैं, साधु लोगों का उद्देश्य क्या होता है, साधु लोग अगर भिक्षा करते हैं तो उनका उद्देश्य अपना भरण पोषण नहीं, वरण क्या है, वे उस उनके द्वारा धन को, उनके द्वारा वस्तु को क्या करते हैं, ठाकुर सेवा में लगाते हैं, जिनसे क्या होता है उनकी स्वीकृति बनती है और वे आगे धीरे धीरे भक्ति में बढ़ते हैं। एक उदाहरण स्वरूप इसमें एक और वो आती है कि एक बार एक शिला प्रभुपाद के एक शिष्य थे, उनके आश्रित शिला भक्ति सारंग गोस्वामी महाराज, तो वे घोड़े मटके क्या थे, घोड़े मटके नंबर वन क्या बोले जाते थे, कलेक्टर, कि वे इतना ज्यादा अर्थ संग्रह करते थे कि यहाँ से चढ़ना वहां से भिक्षा करना। तो वे एक बार कि किसी गांव में गए, तो जब वे गांव में गए तो प्रभुपाद के सभी गणों ने बोला कि इस यहाँ पे हमने सब स्थान से भिक्षा की, परंतु ये जो घर है इतने लालची है, कुछ देते ही नहीं, ऊपर से धक्के देके और भगाते हैं। अब जो भक्ति सारंग गोस्वामी महाराज जी है उन्होंने बोला कि ठीक है, मैं भी यहाँ पे क्या करूँगा, मैं प्रयास करूँगा। अब जब रोज रोज क्या हुआ, वे उनके यहाँ पे जाने लगे, तो वे रोज रोज उन्हें क्या करने लगे, अपमानित करने लगे कि है नहीं हमारे यहाँ पे नहीं है और यहाँ पे मत आया करो। तो एक दिन जब उनके यहाँ पे नित्य निरंतर ऐसे आने लग गए, तो एक दिन उन्हें गुस्से में आके क्या किया, जो चूल्हे के अंदर राख रखी थी वो उठा के दी और ले जाए यहाँ से, अब मत आना। तो अब जब वे भक्ति सारंग गोस्वामी महाराज जी उस राख को हाथ में लेके प्रभुपाद के पास गए, तो प्रभुपाद ने बोला कि चलो अच्छा है, इन्होंने कुछ तो दिया है। तो प्रभुपाद ने अपने एक सेवक को दिया, बोलो इस राख से क्या करो, तुम ठाकुर के बर्तन को बड़े अच्छे से क्या करो, उनका मार्जन करो। अब जैसे ही वहाँ पे उन सेवक ने क्या किया, उन राख के द्वारा उनके जो ठाकुर के बर्तन का परिष्कार किया, जैसे परिष्कार किया उधर क्या हुआ, उनका जो चित्त है इतना परिवर्तन हो गया, कहाँ वे नास्तिक स्वभाव, साधु को क्या करते, गाली देने वाले, और उनके द्वारा वस्तु जब ठाकुर सेवा में नियुक्त हुई तो क्या हुआ, एकदम जैसे मोम की भांति है ऐसे दर्वीभूत हो गया, और वे बोलने लगे कि हमने भी बड़ा ये बहुत अच्छा काम नहीं किया, साधु आते हैं साधु का अपमान किया। तो इसी का कारण बस क्या हुआ, इसी कारण से वे क्या हुए, वे प्रभुपाद के चरणाश्रित हुए, उन्होंने प्रभुपाद का क्या किया, चरणाश्रय ग्रहण किया। अब बताते हैं कि जो लोग ठाकुर की सेवा की जो वस्तु है, जो ढोंग करते हैं, यानी जो वस्त्र धारण कर लिया, त्याग कर दिया और अब अपना क्या किया, अपना जो घर इत्यादि छोड़ दिया, ठाकुर सेवा से कोई मतलब नहीं है, बस क्या करना है, अपना पेट पालना है, तो उनके लिए एक बड़ी अच्छी एक जो है कथा रामायण में आती है। कि एक बार क्या हुआ, एक ब्राह्मण एक रास्ते से जा रहा था, तो जैसे ब्राह्मण जा रहा था तो रास्ते में एक जो है कुत्ता बैठा हुआ था, तो ब्राह्मण ने आओ देखा ना ताओ क्या के सीधा कुत्ते के लात मार दी। अब लात मारी, वो जो कुत्ता है, कुत्ता सोचने लगा मैंने भूखा नहीं काटा नहीं से कुछ उद्वेग नहीं दिया, फिर भी इसने मुझे लात मारी। और राम राज्य की एक विशेषता थी कि राम जी के राज्य में पशु पक्षी सब खुश थे, और राम जी क्या थे, वे पशु पक्षी क्या करते थे, भाषा जानने वाले थे, एक एक की भाषा जानते थे। तो वो जो कुत्ता है, जब राम दरबार लगा, राम श्री राम के दरबार में बोला कि प्रभु राम मुझे आपके इस दरबार से क्या चाहिए, न्याय चाहिए। प्रभु राम ने बोला बताओ तुम्हारे साथ क्या हुआ, बोला ऐसे ऐसे इस रास्ते में मैं बैठा हुआ था, एक ब्राह्मण आया, आओ देखा ना ताओ सीधा मुझे लात सेक दी। तो मुझे जब लात मार मेरा इसमें किसी प्रकार का कोई दोष नहीं था, मैंने उसे काटा नहीं, भोका नहीं, कुछ नहीं किया, फिर भी उसने मुझे किसी कारणवश क्या लात मार दिया। तो भगवान राम ने बोला कि तो ठीक बात है, चलो उस ब्राह्मण को बुलाया जाए। अब जब उस ब्राह्मण को बुलाया गया तो फिर वो ब्राह्मण से पूछा गया, भाई आपने इस कुत्ते को लात क्यों मारी, बोला कि बस मैं वैसे ही जा रहा था और बस मेरे मन में लात मार दी। तो अब भगवान राम ने पूछा, भाई देखो इसने अन्याय तुम्हारे साथ किया है, तो न्याय भी तुम ही करो, तुम बताओ इसके साथ क्या होना चाहिए। तो कुत्ते ने बोला, देखो वो जो एक ऊपर पहाड़ है ना, पहाड़ के ऊपर एक बहुत बहुत विशाल क्या एक मठ है, आश्रम है, आप उस आश्रम का से क्या बना दो, महंत बना दो। तो भगवान राम आश्चर्यचकित पड़ गए, बोला कि वहां कैसे आचार्य बना दो, मठ बना दो। बोला इसने तेरे ऊपर अत्याचार किया और तू उसके ऊपर क्या कर रहा है, बहुत बड़ा वो कर रहा है, मतलब इसे आचार्य बना रहा है।
कुत्ते ने बोला, प्रभु राम इससे पहले जो आचार्य था ना वो मैं था, जितनी भी ठाकुर की सेवा की पैसा धन जो कुछ भी आता था वो मैं क्या करता था, उसे ठाकुर सेवा में ना नियुक्त करके अपने भोग में नियुक्त करता था। इसी का कारण क्या हुआ कि वो जो ऋण है उस ऋण के स्वरूप क्या हुआ, मुझे आज जो है आज मुझे क्या हुआ, तो कुत्ता बनना पड़ा। तो इस चीज़ से साधक को यही शिक्षा मिलती है कि हम जब हमें क्या करना चाहिए, हमें भगवान की वस्तु जब हमने घर त्याग कर ही दिया है, हमने सब कुछ छोड़ दिया है, तो हमारे पास जो धन इत्यादि आता है हमसे क्या करें, ठाकुर सेवा में नियुक्त करें, ना कि उसे अपने भोग में। इतना ही बोलकर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। वांछा कल दुर्विष्ट कृपा सिंधु भय पति नाम पावनि भयो वैष्णव भयो नमः। आजा तुम बोलो फटाफट आ। तुम कहो अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। पांचाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। सर्वप्रथम है मेरे गुरुपाद पद्म ओमिष्टपाद अष्टोत्तरशत दिदंडी स्वामी परिवराजाचार्य श्री संत भक्तिवेदांत श्रीधर गोसाई महाराज जी के चरण कमलों में दंडवत प्रणाम करता हूँ, एवं मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म श्रीपाद परमेश्वरी गुरु जी के चरण कमलों में दंडवत प्रणाम, एवं यहाँ उपस्थित सभी वैष्णव और वैष्णव के चरणों में यथोग्य प्रणाम। हम गुरुदेव के मुखारविंद से श्रीमद् भागवतम का श्रवण कर रहे हैं। उसी के अंतर्गत जब भागवत प्रारंभ होती है वहाँ से गुरुदेव ने आदेश दिया है कि वहाँ से मुझको कथा बोलनी है, उसी का जो गुरुजी ने बोला है, गुरुजी ने जो बताया है उसी की पुनरावृत्ति करने की चेष्टा करूँगा। एक समय सोनक आदि ऋषि जब घोर कलयुग आया तब वे सब पितामह ब्रह्मा जी के पास गए, वहाँ जाकर उनसे प्रार्थना करने लगे कि पितामह ब्रह्मा जी ये घोर कलयुग आ गया है, इससे हमारी कैसे रक्षा होगी। तब ब्रह्मा जी ने कहा कि मैं अपने मन से एक चक्र प्रकट करके फेंकूंगा और ये जिस स्थान पर गिरेगा उस स्थान को समझना ये बहुत पवित्र स्थान है, और वहाँ जाकर आप साधन भजन करोगे तब कलयुग आप पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा। इस प्रकार ब्रह्मा जी ने ऐसा कहकर अपने मन से चक्र प्रकट किया और उसे फेंका तो वो नैमिषारण्य में जाके गिरा। अब वो चक्र नैमिषारण्य में जाके गिर के और पाताल को भेद करके और नीचे चला गया। जब नैमिषारण्य में जाके गिरा, यहाँ पर बताते हैं कि ये स्थान जो है नैमिषारण्य, इसका नाम नैमिषारण्य क्यों पड़ा, इसमें कई सारे कारण है, गुरुदेव जो बताया गुरुदेव ने उसी को बताएं। यहाँ पर एक निमिष का समय भी जो है नष्ट नहीं होता है, और दूसरा भगवान ने यहाँ पर सारे राक्षसों का एक निमिष में सारा बल हरण कर लिया। इस प्रकार इस स्थान का नाम जो है नैमिषारण्य पड़ा। गुरुदेव बता रहे जो चक्र होता है उसका जो ऊपर ऊपरी भाग होता है उसको नेमी बोलते हैं, ऊपर का भाग। इस प्रकार वे सोनक आदि ऋषि वहाँ से नैमिषारण्य में पहुँचे और भजन साधन करने लगे। एक दिन भजन साधन करते हुए अपना स्नान तिलक आनी इत्यादि करके वह बैठे हुए थे, और उधर से भगवान की इच्छा से श्री सूत जी का आगमन हुआ। अब ये सूत जी कौन है, सूत जी के विषय में बताते हैं कि रोम हर्षण सूत जो हैं
ये इनके पुत्र हैं उग्र शर्वासुर। अब ये रूम हर्षण सूत कौन है, इनके विषय में बताया कि ये जो हैं पुराण वक्ता थे। एक समय ये स्कंद पुराण का पाठ कर रहे थे तो बलदेव प्रभु तीर्थ भ्रमण करते हुए उस स्थान पर पहुंचे। और ये नियम है कि अगर कोई व्यास पीठ पर बैठा है, अगर कोई श्रेष्ठ व्यक्ति हमारे सामने आता है तो हमें उनका आदर करना चाहिए। वहाँ पर जितने भी ऋषि मुनि सब श्रवण कर रहे थे, उन्होंने सबने उठ करके इनको प्रणाम किया बलदेव प्रभु को, परंतु इन्होंने रोम हर्षण सूत ने इनको बलदेव प्रभु को प्रणाम नहीं किया। अब यहाँ पर उन्होंने क्या किया, एक तिनके से उनका वध कर दिया। अब उनका वध क्यों किया, उसका कारण ये है कि बलदेव प्रभु कौन है, गुरु तत्व है। अगर कोई गुरुजी का या श्रेष्ठ व्यक्ति का आदर नहीं करता है तो उसका क्या होता है, इस तरीके से सर्वनाश हो जाता है। अब उनका जो वध कर दिया, अब ऋषि मुनि ऐसे ही बैठे हुए थे सब, उन्होंने बोला कभी आपने इनका वध तो कर दिया, अब हमें कथा श्रवण कौन कराएगा। बलदेव प्रभु बोले मैं इनको, अगर आप चाहें तो मैं इनको जीवित कर सकता हूँ, परंतु इन्होंने जो अपराध किया है इसकी सजा तो उनको अभी मिलनी ही चाहिए। ऋषि मुनि बोले हाँ ये बात तो ठीक है, फिर अब क्या करें हम। तो वहाँ पर ये इनके पुत्र उग्र शर्वासुर बैठे हुए थे, बलदेव प्रभु ने उनके सिर पर हाथ रखा और उनको व्यासपीठ पर बिठाया और उनके हृदय में सारे शास्त्रों का ज्ञान स्वतः स्फुरित हो गया। जब गुरु जी किसी पर कृपा करते हैं तो उसके हृदय में सब शास्त्रों का ज्ञान स्वतः प्रकाशित हो जाता है। इस प्रकार उन्होंने जो है सूत जी ने वहाँ पर पाठ किया और उनको कथा श्रवण कराई। तो ये सूत जी के बारे में बताया। अब भागवत में बताया नैमिषे अनिमिषे क्षेत्रे ऋषय शुनकादय सत्रम स्वर्गाय लोकाय सत्र समामासत। इसमें बता रहे हैं कि ये जो सारे ऋषिगण थे शुनक आदि ऋषि, इनमें भी सारण्य में सब जो है वन साधन कर रहे थे। इस प्रकार जब वो सूदी वहाँ पर पहुँचे तो उन्होंने क्या किया, उनको प्रणाम किया, उनका आदर सम्मान किया और आदर सम्मान करते उनको आसन प्रदान किया। आसन प्रदान करके उनकी पूजन किया और वे कहने लगे उनसे कि आपने शास्त्र इतिहास और पुराणों का गुरु कृपा से विधि पूर्वक अध्ययन किया है और शास्त्रों के तात्पर्य का अनुभव किया है। इन्होंने यह सब कहाँ से श्रवण किया है, शास्त्र इतिहास पुराण। जब सुखदेव गोस्वामी जी कथा कर रहे थे तो ये सबसे पीछे बैठे हुए थे उग्र शर्वासुर जी। जो सुखदेव गोस्वामी कथा कर रहे थे तब उन्होंने जो है सुखदेव गोस्वामी जी के हृदय के भावों को ग्रहण किया और सुखदेव गोस्वामी जी के माध्यम से इन्होंने सारे शास्त्रों का अध्ययन किया और उनके महत्व का अनुभव किया। फिर बता रहे हैं ये सोनक आदर्श जी बोल रहे हैं इनके वेत्त तम सौम्य तत्सर्व तत्वता तद अनुग्रहात् ब्रूयश नग्दस्य शिष्यस्य गुरुवो गुह्यम अप्युत। कि जिस शिष्य का हृदय सरल और शुद्ध होता है, जो निष्कपट होकर सेवा करता है, ऐसे शिष्य को गुरु अपने हृदय की गुप्त से गुप्त बात भी बता देते हैं। जो सरल और शुद्ध साधक होता है, शिष्य होता है, उसके हृदय में गुरुदेव सारे शास्त्रों का ज्ञान प्रकाशित कर देते हैं। अब उसके लिए क्या चाहिए, उसके लिए क्या पात्रता चाहिए, शिष्य को निष्कपट होना चाहिए। निष्कपट रूप से जो गुरु की सेवा करता है उसके हृदय में शास्त्रों का सारा ज्ञान स्वतः प्रकाशित हो जाता है। फिर आगे बता रहे हैं एक कुछ लोग कहते हैं कि हमने तो डिग्रियां कर रखी हैं, संस्कृत से पढ़ रखा है, हमें किसी की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी गुरु वैष्णव की हमें कोई आवश्यकता नहीं है, हम तो स्वयं अपने आप पढ़ लेंगे और स्वयं अनुभव कर लेंगे सब। तब गुरुदेव यहाँ पर बताते थे
कि भागवत जो है क्या है, भागवत में एक शब्द है उसमें टोन नहीं है, टोन से सारा अर्थ बदल जाता है। जैसे गुरुदेव बता रहे थे मधुसूदन गुरु को लक्ष्य करके, मधुसूदन कहाँ गया था, तो इसमें क्या है एक धीरे से बोल रहे हैं, धीरे से बोलने में क्या है इसका एक अलग अर्थ है। धीरे से बोलने पर क्या, मधुसूदन कहाँ गया था, मतलब पता है कि ये कहाँ गया था। और दूसरा मधुसूदन कहाँ गया था, अगर ऐसे बोलेंगे तो यहाँ पे इसकी टोन चेंज हो गई, इसका अर्थ बदल गया, इसका मतलब पता नहीं है, हमें पता नहीं है कि ये कहाँ गया था। इस प्रकार ये जो है टोन बदलने से जो है सारा अर्थ बदल जाता है। ये भागवत जो है शब्द रूप में है, टोन में नहीं है। इस प्रकार इसमें जो है बिना गुरु वैष्णव के अनुगत्य के इस भागवत को समझना आसान नहीं है, इसलिए गुरु वैष्णव का अनुगत्य ही करना पड़ेगा। एक यहाँ पर उदाहरण देते हैं कि जब समुद्र मंथन हुआ तो समुद्र से विष भी निकला और अमृत भी निकला, परंतु वो अमृत जो है किसको मिला, देवताओं को, भगवान ने स्वयं उनको अमृत पिलाया। क्यों, क्योंकि देवता जो है भगवान के शरणागत हैं, लेकिन जो दैत्य थे राक्षस थे भगवान के शरणागत नहीं थे, तो उनको तो अमृत मिला ना विष मिला, कुछ भी नहीं मिला। इस प्रकार ये उदाहरण देकर यहाँ पर बताया कि वांछा कल्प दुर्वश कृपा सुन्देव छपते नाम पावनी विवश में। ये कथा बारंबार रिवाइज हो रहा है, बारंबार रिवाइज जो मतलब अगर कथा ठीक से सुन लिया ना, पूरी भागवत एक बार नहीं पांच छह बार रिवाइज हो रहे, उसको सुनते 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 अपने आप याद हो जाएगी, बता समझ रहे हो, उसको लिख कर रखना पहले से सब, जैसे सब पहले से लिख कर जो जहाँ से सुनाया वो पहले से एकदम सुनाया है, उसका अगर अच्छे तरह से सुनेंगे तो पूरा याद जाएगा। एक ही कथा वो कितना बार रिवाइज हो रहा है, बहुत बार रिवाइज हो रहा है, समझ रहे हो सब, क्या दिमाग की हाल है। हाँ उसने रिकॉर्डिंग सुन के लिखा, हाँ तो तुम कुछ बोलोगे, बोलो हाँ ठीक है, कल जो लोग बाकी रहेंगे कल बोलना। ओम ज्ञान तिमिरांभस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैतगदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्द बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम, बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम। सर्वप्रथम हरे गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोतर शत श्री श्री श्रीमद्भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हैं। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोतर शत श्री श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णवियों को यथा योग्य प्रणाम करता हूँ। हम लोग पहले श्रवण कर रहे थे, श्री परीक्षित महाराज ने श्री सुखदेव गोस्वामी को उन्होंने बहुत प्रश्न किया, उसमें एक प्रश्न था बोले जत श्रुतव्यम अथ जप्यम जत कर्तव्यम नृभि प्रभु स्मर्तव्य भजनियम वा जत कर्तव्य विपर्जयम। वहाँ पर वो प्रश्न था क्या सुननी चाहिए, क्या जप करनी चाहिए, क्या ध्यान करनी चाहिए और क्या स्मरण करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए। आप कृपा करके ये सब बात को बताओ,
जब उन्होंने प्रश्न किया था, अभी इसमें उत्तर दे रहे हैं। कद अकाम सर्व काम बा मत्स्य काम उदार थी तिब्रेण भक्ति जोगेना जजीत पुरुषम परम। इसमें कह रहे हैं कहते लोग दो तरह के होते हैं, कहते एक होते तो मंद बुद्धि संपन्न और एक होते हैं उत्तम बुद्धि संपन्न। तो यहाँ पर कह रहे जो उत्तम बुद्धि संपन्न है, जो अच्छे बुद्धि वाले, वो किसको भजन करते हैं और जो मंद बुद्धि वाले किसको भजन करते हैं, इस श्लोक में ये बात को उन्होंने बताए हैं। इसमें कहते साधारण लोगों का जो धारणा है भारत में, भैया कृष्ण भजन मत किया करो, राम भजन नारायण के भजन मत करो। बोले क्यों? बोले ये कृष्ण राम नारायण को कौन भजन करते हैं? कहते जो लोग मुक्ति कामना चाहते हैं, संसार से उद्धार होना चाहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, ये नारायण कृष्ण और राम को भजन करते हैं। लेकिन जिसको सुंदर स्त्री चाहिए, रुपया पैसा धन दौलत पुत्र परिवार चाहिए, किसको भजन करो? देवी माँ को पूजा करो, शंकर जी भोले बाबा को पूजा करो, हैं हनुमान को, गणेश जी को, अलग अलग देवादेवी को पूजा करो। क्यों? इनकी कृपा से जल्दी क्या होता है, संसार का स्त्री पुत्र परिवार जल्दी जल्दी मिल जाता है, हैं। इसलिए सहज में लोग राम कृष्ण, आप कभी वैष्णवी देवी गए हो कभी? देखे ना कितना भीड़ होती है, हैं कितने भीड़ होती है वैष्णवी देवी में, हैं। आप लोग वहाँ जाओगे ना करौली मैया जाओगे, बात सोच नहीं सकते कितने दूर से, कितने जोर से लोग एकदम पूरा नाचते कूदते मैया की कीर्तन करते करते हैं जाते हैं, हजार हजार लोग जाते हैं। हाँ कैला माता, हाँ कैला देवी, आप देखोगे जो शंकर जी को सर के ऊपर में जो पाड़ी चढ़ाते हैं, हाँ कांवरे लोग पता नहीं कहाँ से जा करके गंगोत्री से पानी लाएंगे इतने दूर से, और गंगोत्री से पानी ला कर चलते चलते वृंदावन तक भी आते नंगे पैर में, रात भर सोते नहीं, कितने परिश्रम करते हैं, हैं कितने परिश्रम करते, बोले इतने परिश्रम क्यों करते हैं? कारण ही कहते भोले बाबा कर खुश हो जाएंगे ना, धन दौलत मिल जाएगा, बढ़िया बीवी मिल जाएगी, घर दुकान मकान मिल जाएगा, है इसलिए इस सब दूसरे देवादेवियों को भजन करते हैं। लेकिन यहाँ पर श्री सुखदेव गोस्वामी कहते भैया ऐसे नहीं, बोले अकाम मतलब होते जो निष्काम होकर के भगवत प्रेम को प्राप्त करना चाहते, ठाकुर को सेवा को प्राप्त करना चाहते हैं। बोले सर्व काम बा, जो व्यक्ति सारी कामना वासना को चाहते हैं, बढ़िया घर दुकान मकान स्त्री पुत्र परिवार बढ़िया से बढ़िया सब चीज हमें प्राप्त हो जाए, सर्व काम बा। कहते मोक्ष काम उदार थी, इसलिए यहाँ तक भी जो मुक्ति कामना को भी जो चाहते हैं, हमें संसार से हमें मुक्ति मिल जाए, उसको क्या करनी चाहिए? बोले जजेत पुरुषम परम, उनको परम पुरुष भगवान कृष्ण को भक्ति करनी चाहिए, हैं भक्ति भगवान की भक्ति करनी चाहिए, भक्ति करनी। तो यहाँ पर कह रहे हैं कहते जो अल्पबुद्धि संपन्न है, जब उन्होंने अल्पबुद्धि संपन्न वो किसको किसको पूजा करते हैं? हाँ इसको याद कर लो, जिसको जो चीज चाहिए उसी से देवता को पूजा कर लेना। यहाँ पर कहते जो ब्रह्म तेज चाहते हैं, हैं ब्रह्म तेज, बोले किसको उपासना करें? बोले पितामह ब्रह्मा को। बोल जो अपना सारी इंद्रियों को एकदम सतेज करना चाहते हैं, सारी इंद्रियाँ हमारी एकदम सतेज रहे, कहते उसको किसको पूजा करनी चाहिए? बोले उसको कहते इंद्र की पूजा करनी चाहिए। जो अपना घर संसार चाहता है, बेटा बेटी नाती पोती ये दुनियादारी चाहते हैं, उनको किसको? बोले प्रजापतियों को पूजा करनी चाहिए। कहते जो श्री काम धन दौलत चाहते हैं, श्री काम चाहते हैं, किसको पूजा करें? बोले माता देवी को पूजा करें। बोले जो तेज काम है, जो तेजस्वी बनना चाहते हैं, कहते उसको किसको भक्ति करनी चाहिए? बोले उसको अग्नि की पूजा करनी चाहिए। कहते जो व्यक्ति धनार्थी रुपया पैसा चाहता है, धन दौलत चाहता है, बोले उसको किसको पूजा करनी चाहिए?
कहते अष्ट वसुओं को पूजा करनी चाहिए, हैं अष्ट वसुओं को पूजा करनी चाहिए। कहते जो शरीर में वैसी ताकत चाहते हैं, हैं शारीरिक ताकत जिसको चाहते हैं निताई महाराज, इसलिए जिसका ताकत चाहते हैं उसको किसको पूजा करनी चाहिए, कहते रुद्रगण को पूजा करनी चाहिए। कहते जो व्यक्ति बढ़िया बढ़िया भोजन चाहते हैं, किसको चाहिए, हाँ इसको जिसको बढ़िया बढ़िया भोजन चाहते हैं कहते उसको किसको पूजा, बोले अदिति वृंदा आर यू लक योर रूम, यू लक ने नट लक ओके हरे कृष्ण। इसलिए किसको पूजा करनी चाहिए, कहते अदिति माता को पूजा करनी चाहिए। कहते जिसको स्वर्ग काम चाहिए हैं उसको पूजा किसको, पहले द्वादश आदित्य को पूजा करनी चाहिए। कहते जिसको राज्य काम चाहिए हैं संसार राज्य भोग सुख चाहिए, कहते विश्व देवता को पूजा करनी चाहिए। जिसको आयु ज़्यादा आयु चाहते हैं उसको कहते अश्विनी कुमार को पूजा करनी चाहिए। जो व्यक्ति पुष्टि कामना चाहते हैं बोले पृथ्वी को पूजा करनी चाहिए हैं। इसलिए यहाँ पर बहुत बोले जिसको सुंदर रूप चाहिए शरीर का सुंदर रूप कहते उसको गंधर्व को पूजा करनी चाहिए। कहते जिसको सुंदर स्त्री चाहिए हैं कहते उसको किसको पूजा करनी चाहिए, कहते उर्वशी अप्सरा को पूजा करनी चाहिए। इसलिए कहते सकल पर आदित्य कह जिसको जस चाहिए कहते उसको इंद्र को पूजा करनी चाहिए। कह जिसको धन संचय करना चाहते हैं कहते वर्णों को पूजा करनी चाहिए। कह जिसको विद्या चाहिए बोले शंकर जी को पूजा करनी चाहिए। जिसको इसी संसार में जैसे पति पत्नी में लड़ाई झगड़ा हो जाती है, पति पत्नी में बनती नहीं हैं, जिसको चाहते हैं हमारा पति पत्नी में अच्छे प्रेम रहो पति पत्नी में प्रीति रहे कहते उसको पूजा कहते उमा दीदी को पूजा करनी चाहिए हैं उमा देवी। जिसको धर्मार्थी चाहिए हैं जिसको धार्मिक ही बनना चाहते हैं कहते भगवान विष्णु को पूजा करनी चाहिए। जिसको संतान आदि वृद्धि करना चाहते हैं उसको कहते पितृलोकों को। जिसको तो राज्य तो कामना चाहिए कहते मन्वंतर आदि को, बोले जिसको अपना शत्रु को मरवाना चाहते हैं उसको राक्षस का पूजा करनी चाहिए हैं। इसलिए यहाँ पर उन्होंने अलग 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 वस्तुओं को पाने के लिए उन्होंने अलग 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 उन्होंने देवा देवियों को उपासना बोले। इसलिए कोई कोई भक्त लोग कहते हैं जब श्री सुखदेव गोस्वामी ये बता रहे थे अलग अलग वस्तु पाने के लिए अलग अलग देवता को पूजा करो, तब परीक्षित महाराज बीच से प्रश्न करते हैं कहते हैं ये क्या बोल रहे हो, एक एक देव वस्तु पाने के लिए अलग अलग देवता को पूजा करना चाहिए, आपको पास में ऐसे कोई एक देवता का क्या नाम है जो एक देवता को पूजा करो और सब कुछ मिल जाए, ऐसे कोई लिस्ट में कोई देवता क्या है तुम्हारी पास में, बोले हाँ, बोले उसको बोलो ना आप क्यों अलग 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 वस्तु को पाने के लिए अलग अलग देवादेव की पूजा की क्यों बात कर रहा हो, बोलो ऐसे कौन से देवता एक को पूजा कर जीवन में बढ़िया धन दौलत पुत्र परिवार स्त्री घर दुकान मकान सब मिल जाएगा, बोलो ना, बोलो ऐसे कोई देवता है, बोले हाँ हमारे पास में सब लिस्ट है हमारे पास में, बोलो उसका ही नाम बोल दो। तब उन्हें बोले अकाम, अकाम मतलब जो निष्काम रूप में भक्ति करना चाहते हैं, सर्व काम वा जो सब कुछ चाहते हैं, कहते मोक्ष काम यहाँ तक भी ये संसार से उदार होकर के भगवत धाम को जो पाना चाहते हैं, उदार अधि जिसका बुद्धि उदार बुद्धि है जिसका बुद्धि श्रेष्ठ बुद्धि किसको पूजा करनी चाहिए, बोले जजेत पुरुषम परम परम पुरुष भगवान कृष्ण को राम को नारायण को जगन्नाथ जी को पूजा करो, जिसको पूजा करने से सब मिल जाएगा। इसलिए वैष्णव लोग उदाहरण देते हैं, जैसे देखो पंच पांडव को देखो उदाहरण देते हैं, पंच पांडव को देखो इनका पत्नी कौन थी, द्रौपदी, ये द्रौपदी कौन थी, यज्ञ से प्रकट हुई है, इतने सुंदरी द्रौपदी की जिनको पाने के लिए सारे राजा लोग वहां पर एकत्रित हुए थे, इतने सुंदरी द्रौपदी हैं, क्या बोलते हैं मिस यूनिवर्स बोलती है ना,
इसलिए विश्व सुंदरी थी उस समय में, इतने सुंदरी थी द्रौपदी, चलो दुनिया लोग पाने के लिए ललचित थे, लेकिन वहां पर जब लक्ष्य भेद कर रहे थे, लेकिन कर्ण कर सकता था, कोई तो धनुष को उठा नहीं सके, लेकिन कर्ण कर सकता था, लेकिन कृष्ण बोले नहीं, जगत में सुंदरी से सुंदरी जो पत्नी है ना, मेरे भक्तों को मिलनी चाहिए और किसको नहीं मिलनी चाहिए। इसलिए उन्होंने द्रौपदी को इशारा किया, खबरदार इसे शादी नहीं करना, बोले सुत पुत्र से मैं शादी नहीं करना चाहता हैं। इसलिए किसको भगवान ने किसको दिलवाया, अर्जुन को दिल, पंच पांडव को, सुभद्रा, ये सुभद्रा किसकी बहनी है, कृष्ण के बहन, कृष्ण कितने सुंदर है, सुभद्रा कितनी सुंदर थी। इसलिए दुर्योधन ने जब बलदेव प्रभु को उन्होंने संतुष्ट कर दिया ना, बोले क्या चाहते हो, बोले मैं चाहता हूँ सुभद्रा का हाथ मेरे को पकड़वा दियो, सुभद्रा इतनी सुंदर थी सुभद्रा, लेकिन कृष्ण बोले भैया साला बनूंगा तो दुष्ट से, दुष्ट का साला बनूंगा, साला बनूंगा तो मैं अपना भक्त का मैं साला बनूंगा, अर्जुन का मैं साला बनूंगा, ये दुष्ट का साला बनूंगा। इसलिए उन्होंने क्या किया, अर्जुन को देख करके हरण करा दिया। आपको पता होगा जैसे उल्लूपी और उसने चित्रांगदा, चित्रांगदा बड़ी सुंदरी थी चित्रांगदा, और जो नाग कन्या बड़ी सुंदरी थी नाग कन्या, लेकिन भगवान किसको दिलाया, बोला अपना भक्तों, अपना भक्तों को दिलाया, और पंच पांडवों को, दुजुश्री महाराज को राजस्व यज्ञ करवाया। राजस्व यज्ञ कौन कर सकता है, ये राजस्व यज्ञ सभी नहीं कर सकते हैं, कहते पृथ्वी का जितने सारे राजा जिनकी अधीनता को स्वीकार करे वही व्यक्ति ही राजस्व यज्ञ कर सकता है। राजस्व यज्ञ करना कोई साधारण व्यक्ति नहीं था, लेकिन युधिष्ठिर महाराज से उन्होंने राजस्व यज्ञ उन्होंने करवाया हैं, और एक से एक सुंदर भाई हैं, किसकी, प्रसिद्ध युधिष्ठिर महाराज की, भीम जैसे बलवान, नकुल सहदेव जैसे सुंदर हैं। इसलिए कहते भैया नकुल सहदेव को जो अज्ञातवास था ना, बोले भैया उनको छुपना इतना आसानी बात नहीं था, अर्जुन को छुपना इतना आसानी बात नहीं था, क्योंकि एक से एक बलवान सुंदर थे हैं, इतने सुंदर। इसलिए यहाँ पर शिक्षा देते हैं, अगर इस जगत में सबसे सुंदर स्त्री, सबसे सुंदर भाई, सबसे सुंदर माँ, कुंती जैसे माँ, और पूरा पृथ्वी को ऊपर राज्य, तो किसको मिला है, भक्तों को मिला है, भक्तों को मिला। इसलिए भागवत में जितने कथा आप सुनोगे, युधिष्ठिर महाराज, प्रहलाद महाराज, ध्रुव महाराज, अम्बरीश महाराज, भरत महाराज, सब महाराज का नाम है, राजा नहीं, क्या बोले, महाराज ही सबके सब, राजा नहीं सबके सब महाराज है। इसलिए यहाँ पर कहते हैं, अगर तुमको जीवन में सब कुछ बढ़िया चाहते हो ना, सब कुछ अगर तुम जीवन में बढ़िया चाहते हो, किसको भजन करो, बस कृष्ण भजन करो, कृष्ण भजन से तुमको सब कुछ, कृष्ण भजन से सब कुछ मिल जाएगा। इधर उधर देवादेवी को पूजा करने की कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं। तो यहाँ पर उदाहरण देते हैं, कहते अन्य कामी यदि करे कृष्ण रे भजन, ना मागी लो कृष्ण तार देन निस्सो चरण। इसलिए यहाँ पर कहते हैं भक्ति करना, अगर कोई व्यक्ति बोले भगवान को भक्ति करने के लिए तो निष्काम होकर भजन करना पड़ेगा, लेकिन हमारे मन तो सारे कामना बसना, मन में सारी कामना बसना, कहते कोई चिंता मत करो, कहते कोई चिंता मत करो, पूजा करना तो कृष्ण ही पूजा करो, सब कामना वासना तुम्हारे हृदय में ना हैं, सारे कामना वासना लेकर कृष्ण भजन करो। बोले क्यों, तब यहाँ उदाहरण देते हैं, अन्य कामी यदि करे कृष्ण रे भजन, अगर कोई दूसरे कामना वासना व्यक्ति अगर कृष्ण भजन करता है, ना मागी लेओ तारे देन कृष्ण सचरण, नहीं मांगने पर भी कृष्ण क्या करते हैं, अपना चरणों को प्रदान करते हैं। इसलिए उदाहरण किसका देते हैं, ध्रुव महाराज, ध्रुव महाराज जब भजन करने के लिए गए, क्या निष्काम होकर गए थे, पूरा सारी कामना वासना को, मैं बड़ा भाई राज्य मुझे मिलनी चाहिए, मेरे छोटे भाई कैसे ले जाएगा, देख लूंगा, मेरी मैया बड़ी मैया, मेरी मैया को राजमाता, मेरी माँ बननी चाहिए राजमाता, छोटे भाई कैसे, छोटी मैया कैसे बन जाएगी, ऐसे नहीं होगा। इसलिए उन्होंने किया कि जब मैया ने बोले अरे बैठना तो भगवान की गोद में बैठना, तो भगवान की गोद में बैठो, जा भगवान की उपासना करने से हैं तुमसे सर्वश्रेष्ठ पद प्राप्ति होगी। जब ध्रुव महाराज ने भजन की,
हैं। जब भगवत दर्शन हो गया उसको, भगवान कहते ध्रुव जी मैं ऐसे एक देवता हूँ जो कुछ मांगोगे मैं सब कुछ दे सकता हूँ, लेकिन दूसरे देवा देवी नहीं दे सकते हैं। शंकर जी को सब चीज मांगो शंकर जी नहीं दे सकते हैं, देवी मैया को मांगो नहीं दे सकते। खट्टा होकर राजा ने क्या किया, 33 करोड़ देवता को प्रसन्न कर दिया था, 33 करोड़ देवता को मुक्ति मांगे तो मुक्ति नहीं दे सके हैं, परमायु बढ़ाने के लिए बोले तो परमायु नहीं दे सकी। लेकिन भगवान ऐसे एक देवता ठाकुर जी है वो सब इच्छा को दे सकते हैं। भगवान बोले बर मांगो जो कुछ मांगोगे मैं सो दे सकता हूँ। लेकिन ध्रुव क्या कहते हैं, बोले स्थाना अभिलाषी तपसी स्थित आम त्वाम प्राप्त वान देव मुनिन्द्र गुह्यम काचम विचिन्न अपि दिव्य रत्नम स्वामी निकृतार्थ अस्मि बरम न जाचे। बोले प्रभु पहले मैं तो मूर्ख था इसलिए राज लोभ्य से मैं आया था, लेकिन अगर कोई व्यक्ति कांच के टुकड़े ढूंढते ढूंढते अगर पारस मणि मिल जाए जगत में से कौन सा बेकूफ होगा जो पारस पत्र छोड़ करके टूटे फूटे हुए मणि को ग्रहण करेगा। प्रभु मैं तृप्त हो गया, अभी मैं बर नहीं चाहता हूँ, तृप्त हो गया। इसलिए यहाँ पर कहते हैं काम लागी कृष्ण भजे न पाए कृष्ण रसे काम छाड़ी दास है तो अहे अभिलाष। याद है प्यार की, प्यार की याद कर बहुत अच्छा जो प्यार है, ये चैतन्य चरितामृत का प्यार है। इसलिए काम लागी कृष्ण भजे, काम लागी कृष्ण भजे पाए कृष्ण रसे, मतलब काम लागी कृष्ण भजे मतलब कृष्ण को जो भजन करता है कामना वासना के लिए, लेकिन ये पाए कृष्ण रस है, लेकिन जब उसको मिलता है क्या, उसको कृष्ण प्रेम कृष्ण रस प्राप्त होता है। बोले काम छाड़ी दास है तो आई अभिलाष, लास्ट में क्या करता है जब कृष्ण रस मिलता है काम को छोड़ करके कृष्ण का दास बनना चाहते हैं, भगवान की भक्त बनना चाहते हैं। भक्त है ते है अभिलाषे, काम छाड़ी दास है तो है अभिलाषे। हाँ कृष्ण दे भक्ति कराए गुण, इसलिए यहाँ पर कहते हैं है? इसलिए यहाँ पर कह रहे बोले लेकिन जो शुद्ध जो भक्त हैं तब इस श्लोक में तो विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी बहुत बहुत कुछ कुछ कामना वासना उन्होंने बताते, टीका में बहुत बहुत कुछ बात उन्होंने बताते हैं है? जो सकामत्व है उनसे मोक्ष कामी ज़्यादा भोगी है, जो कामना वासना को लेकर भजन करते हैं उनसे ज़्यादा गड़बड़ी है जो मोक्ष काम जाते हैं। जो कामना वासना जो भक्ति करते हैं एक दिन तो बदल सकते हैं, लेकिन जो मुक्ति चाहते हैं उनका तो उनको बहुत कठिन, उनसे ज़्यादा ये भोगी है, ज़्यादा खतरा है। लेकिन भक्त लोग क्या चाहते हैं, कहते भक्त लोग अपना सुख नहीं चाहते, भगवान की सेवा चाहते हैं। बोले उदाहरण देते हैं, बोले नाथ जो नि सहस्रेशो, याद है जेसु जेसु ब्रजाम्य हम तेसु तेसु अच्युता भक्ति अच्युतास्तु सदा त्वयि। बोले हे प्रभु भले ही हमें जिस जोनी में जाना पड़े वो जोनी में क्यों नहीं जाए, है जहाँ मैं भजन करूँ प्रभु जैसे आपके चरण में जन्म जन्मांतर जैसे तुम्हारी चरण में हमारी भक्ति हो, तुम्हारी चरण में हमारी प्रेम हो। स्वकर्म फला निर्दिष्टा जाम जाम जोनी ब्रजाम्य हम तस्या तस्या हृषिकेश तोई भक्ति दृष्टा अस्तु में। बोले हे प्रभु अपना कर्म फल से जैसे जैसे जोनी में मेरे को क्यों जाना नहीं पड़ जाए, जैसे उसी जोनी में आपके चरण में जैसे मेरी दृढ़ भक्ति रहो। कहते ये भक्तों की कामना वासना है। तब अभी यह कहते हैं बोले आयुर हरति वै पुंसार उद्यन अस्तंत जन असो तस्रिते जम क्षणम नीत उत्तम श्लोक वार्ता। श्लोक याद है किसको, किसको याद है? यहाँ पर कुछ श्लोक है, श्लोकों को याद कर लेना, बहुत अच्छे श्लोक, बहुत बढ़िया बढ़िया श्लोक यहाँ पर है। कहते आयुर हरति वै पुंसान, कहते जो सूरज को हम देख रहे हैं, कहते ये सूरज नहीं ये काल है, ये काल है, ये क्या करता है, ये पूर्व दिशा में उदय होकर के ये पश्चिम दिशा में जब अस्त हो जाता है, हैं जीवन अनित्य जान सार, इसमें क्या उदित तपन हैले अस्त दीन गेलवली हई व्यस्त तबे केन एवे अलस होए नाभज हृदय
राजे, इसलिए जब सूरज उदय होकर अस्त हो जाता है हम क्या कहते हैं, भैया आज दिन आ गया, आज दिन सूरज डूब गया मतलब आज दिन चला गया, इसलिए उदित तपना दिन गेला बोले हाई वे व्यस्त, भैया दिन आज चला गया सारा दिन। बोले कहते तबे केना अबे अलस ही ना भज हृदय राजे, तब अलसता पूर्वक भगवान की भक्ति क्यों नहीं करते हो, है भगवान की भक्ति क्यों नहीं करते हो, इसलिए जल्दी जल्दी क्या करो भगवान की भक्ति में लग जाओ। मैं कथा सुना दूं ना, लाला बाबू सुने कि नहीं, लाला बाबू की कथा ये लाला सुन लो ध्यान दे कर, ये बहुत अच्छी स्टोरी है। ये लाला बाबू बहुत बड़े जमींदार थे पूर्व बंगाल में, बहुत बड़ी जमींदारी। यहाँ पर लाला बाबू का मंदिर देखे हो, कौन कौन लाला बाबू का मंदिर देखे देखे है ना, हाँ बहुत सुंदर मंदिर है लाला बाबू का मंदिर। ये बड़े जमींदार थे, लेकिन पहले हर व्यक्ति गीता रामायण भागवत पढ़ते थे, उनको पता रहता था ये जीवन दुर्लभ है, बारंबार ठाकुर जन्म नहीं देते, ये जीवन पा करके भगवान की भक्ति करनी चाहिए। एक दिन क्या हुआ, वो छत के ऊपर में खड़े हुए थे, हैं खड़े हुए थे, पहले फेरी वाला होते थे, कोई कोई सामान कुछ दे के जाते थे, बोलते थे वापस जाते समय अब से हम पैसा ले लेंगे। अभी उनने कुछ सामान को दे कर गया था फेरी वाला, जब वापस आया वो छत के ऊपर में खड़े हुए थे, इधर सूरज डूब रही थी, उस तरफ में सूरज डूब रहा था, और इतने में वो फेरी वाला ने कहा, बोले लाला बाबू बेला गेलो बंगला में, बोले लाला बाबू बेला चला गया और हमको बड़ी दूर तक जाना है, सूरज डूबने जा रहा है, जल्दी जल्दी पैसा दो और मैं घर में वापस जाओ। देखो उन्होंने क्या, उन्होंने शिक्षा क्या लिया है, हैं वो छत के ऊपर खड़े हुए थे, सूरज डूबने जा रहा था, उसको उन्होंने पूरा आध्यात्मिक चेतनता पूर्वक उन्होंने ग्रहण किया। बोले ये तो सही बात बता रहा है, लाला बाबू बेला गेलो बोले समय चला गया, सूरज डूबने जा रहे हैं, मतलब ये जीवन का जो सूरज है ना वृद्ध हो गया, संसार करते करते वृद्ध हो गया, जीवन का सूरज डूबने जा रहा है और जाना बड़े दूर है, और इसी जीवन में ही भगवान तक पहुंचना, इसी जीवन में भगवान तक पहुंचना है, इसलिए जल्दी जल्दी पैसा दो मैं जाऊंगा वापस जाऊंगा। जब उन्होंने ये बात को बताया ना, हैं बताया तो बोले तो बात सही बता रहे हैं, मैं तो विषय भोग करते करते जीवन चला गया, अभी तो भजन नहीं कर पाया, वृद्ध हो गया और जीवन का आयु डूबते जा रहे हैं, सोचा और नहीं बस वृंदावन चलो भजन करने के लिए। जो छत के ऊपर खड़े थे ना नीचे उतर करके आ गए, अब मेन रोड में खड़े हुए खड़े, देखो इसमें ध्यान देकर सुनो बहुत अच्छी बात बता रहे हैं, मेन रोड में खड़े हुए, लेकिन बहुत बड़ी जमींदार है, बहुत बड़े मालिक, बहुत बड़े माल पैसा के मालिक है जमीन जगह, लेकिन सोच रहा है बीच रोड में खड़े होकर के अभी भी जीवन में कुछ काम है, मैं सोचता हूँ ये सारे काम को निपटा करके फिर भजन करने के लिए जाओ, ये सारे काम निपट जाए फिर भजन करने के लिए जाओ। कहते ना तू निपट जाओगे काम नहीं निपटेगा, तू खुद निपट जाओगे काम नहीं निपटेगा, सोच रहा है मेन रोड में। इतने में एक जो झाड़ू दारानी, जो जमादारानी झाड़ू लगा रही थी मेन रोड के ऊपर में, वो झाड़ू लगा रही थी, बोले लाला बाबू एक तरफ हो जाओ, बीच में खड़ी थी ना, बोले लाला बाबू एक तरफ हो जाओ। कहती ये तो सही कह रही, मैं तो सोच रहा हूँ अभी थोड़ी बहुत काम है, ये काम को निपटा करके भजन के लिए जाऊं, हैं ना अभी वृंदावन में भजन के लिए चले जाऊं, ये तो सही कह रहे, एक तरफ हो जाओ, घर में रहना तो जाओ, नहीं तो वृंदावन जाना तो वृंदावन जाओ। बस उनने सब कुछ छोड़ करके बोले और नहीं, क्यों कामना वासना ना, आप देखना हम सोचते हैं शायद एक कामना है किसी तरह से ये पूरी हो जाए शायद खत्म हो जाएगी, देखना वो तो पूरी नहीं हुई, दूसरे कामना सोचते हैं, तीसरे कामना पूरी हो जाए, जैसे समुद्र में लहरी आती है ना, वो एक को बाद में एक आती जाती है, सब छोड़े वृंदावन में आ गए भजन के लिए। जब आ गए पहले तो बिजनेसमैन थे, देखो जो रुपया है ना आकाश में उड़ रहा है, लेकिन पकड़ना चाहिए, जैसे जिसको पकड़ना आता है कहीं भी पकड़ लेता है, और जिसको पकड़ने में नहीं आता है ना कुछ भी नहीं मिलता है। वो पहले जमींदार थे ना, पैसा कैसे कमाना उनको पता था, अभी तो उनने दुनिया के लिए पैसा कमाया था, अभी उन्होंने सोचा अभी हम ठाकुर जी के लिए पैसा कमाएंगे, इसलिए उन्होंने उन्होंने क्या किया, दुनिया के लिए पहले कमाया था, अभी उन्होंने ठाकुर जी के लिए कमाया, वो जो मंदिर उन्होंने बनवाया बड़े सुंदर मंदिर बनवाया है, लाला बाबू का मंदिर बनाया। जब मंदिर बनाया, पहले जब मंदिर नहीं बनाए थे वो क्या करते थे,
हैं वो क्या करते थे वहां पर, जो रंगजी मंदिर देखे हो, कौन कौन देखे रंगजी मंदिर, हाथ उठाओ रंगजी मंदिर, कितना बड़ा मंदिर। ये जो रंगजी मंदिर का मालिक, और वो भी बहुत पैसा वाला था, और ये जो था दोनों पैसा वाले, ये भी पैसा वाले, दोनों ही पैसा वाले थे। इसलिए जब वो दोनों संसार में थे, वो मामला मकदमा जमीनी जगह तो को लेकर होता है ना, बड़े बड़े व्यक्ति अगर लड़ाई झगड़ा, बड़े दिन तक उनके अंदर मामला मकदमा चला था, बड़े दिन तक। अभी वो जो जगत सेठ जो रंगजी मंदिर बनाया, उसका नाम जगत सेठ है, वो रोज क्या करते हैं वृंदावन में जो भजन करने के लिए आते हैं, वो कहाँ से खाना मिलेगा, वो अपना हाथों से रोटी सब्जी संतों को रोज रोटी सब्जी अपने हाथों से देते हैं। लेकिन ये जो लाला बाबू है ना, वह नहीं जाते। बोले क्यों क्यों नहीं जाते, कारण है जब वो संसार में थे इनको साथ में बड़े दिन तक कोर्ट कचहरी मामला चला है, इसलिए उनको याद है इसको साथ में तब लड़ाई झगड़ा किया, कोर्ट कचहरी हमारे मामला किया है, इसलिए उसको रोटी दे रहे कैसे जाए, वो गए नहीं। लेकिन जो वृंदावन है ना, वो राधा रानी बड़ी दयालु है, राधा रानी बड़ी कृपालु है। जब तक राधा रानी की कृपा नहीं होना, तब तक ये ब्रज कोई वास नहीं कर सकता है। राधा रानी की कृपा हो तभी ब्रज के वास, तभी कोई कर सकता है। राधा रानी बड़ी दयालु बड़ी कृपालु। अभी राधा रानी ने सोचा इतने सारे संपत्ति को छोड़ करके बेचारा भजन करने के लिए आया, लेकिन अभी भी इसके अंदर में मान अभिमान है। लेकिन भजन करना तो क्या करनी चाहिए, सारे ईर्षा द्वेष कलह हाँ हृदय के सारे द्वेष को छोड़ करके निष्कपट होकर के भगवान की भक्ति करनी चाहिए। ईर्षा द्वेष रहेगा तो भक्ति कैसे कर सकते हो फिर हैं। इतने में राधा रानी ने एक छोटी बालिका रूप धारण करके आए, बोले बाबा बाबा घर छोड़ करके तो भजने के लिए आ गए हो, लेकिन अभी भी तेरे अंदर में वही अभिमान, पहले का बात याद है, अभी भी तेरे अंदर में अभिमान। वहां पर जगत सेठ सबको रोटी देता है, वहां पर क्यों नहीं जाते हो, पहले याद ना लड़ाई झगड़ा किया, सब छोड़ कर तो भजने के लिए आए हो, और यहाँ भी वही लड़ाई झगड़ा की याद कर रहे हो, भक्ति करना चाहते ना, जाओ वहां से रोटी लाना। तो उनको अंदर में ज्ञान आ गया, बल्कि तो सही बता रही तो राधा रानी, देव कितने दयालु कितने कृपा राधा रानी। वो गया, जब दूसरे दिन गया, साधारण जो भक्त लोग, साधारण जो भिखारी जिस लाइन में खड़े हुए, ये भी जाकर के उसी लाइन में खड़े हो गए। जब इनकी बारी आई ना, सबको रोटी सब्जी देते थे, जब इनकी बारी आई, जब उन्होंने रोटी सब्जी लिया, जब वो जगत सेठ दे रहा था, उसको मुंह को देखा, अरे ये तो लाला बाबू, ये तो लाला बाबू, ये तो बहुत बड़ा सेठ ही है, जमींदार है, लेकिन सब छोड़ करके वृंदावन में आए, इनको साथ में हमारे लड़ाई झगड़ा बहुत दिन तक कोर्ट कचहरी चला, लेकिन ये आज मेरे हाथ से रोटी लेने के लिए, इतने बड़ा जमींदार और रोटी लेने के लिए आया, मतलब क्या है, इसके हृदय से सारे ईर्षा द्वेष को उसने भूल गया। जब उसको देखे ना, दोनों को देख करके दोनों को आलिंगन किया है, आलिंगन करके उनके हृदय में जितने ईर्षा द्वेष कलह था, हृदय से सब चीज उन्होंने निकाल दिया, दोनों निकाल करके फिर शुद्ध होकर के फिर भजन किया। लेकिन फिर जब भजन किया, लाला बाबू वो जो शरीर में ना एक बहुत बड़ी कीमती कंबल लाए थे, जब आए थे बहुत बड़ी कीमती कंबल लाए थे, उसको ओढ़ कर रखते थे। राधा रानी ने देखा, सब तो छोड़ दिया, लेकिन एक चीज है, जैसे श्री सनातन गोस्वामी का, जैसे सनातन गोस्वामी ना वो भोट कंबल पहन करके भिक्षा लेने जाते थे, उन्होंने देखा सब चीज तो छूट गया, एक चीज इनके पास अभी है, हैं इतने कीमती कोट को हैं कपड़े को कंबल को ओढ़ करके जाते हैं भिक्षा लेने के लिए। इतने में फिर राधा रानी छोटी बालिका बन करके आई, बोले बाबा बाबा तुम भजन करने के लिए आए हो, और जा करके साधारण दो रोटी के लिए जा करके किसी दरवाजा पर तुम भीख मांगते हो, और शरीर में इतने कीमती कंबल को तू ओढ़ करके जाते हो, ये शोभा नहीं देता है, हैं अगर भक्ति करना तो ये चीज को तुम त्याग दो। जब ये बात बताए ना, बोले ये तो सही बता रही है, ये तो सही बता रहे, फिर उन्होंने इस चीज को उन्होंने छोड़ा। इसलिए राधा रानी बड़ी दयालु, राधा रानी बड़ी कृपालु है। अगर कोई सचमुच से कोई निष्कपट रूप में भजन करना चाहता है ना, अगर थोड़ी अगर हृदय से निष्कपटा भाव हो, राधा रानी ये सब चीज को राधा रानी दूर कर देती है, फिर तो हम निष्कपट होकर भगवान की भक्ति कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पर कहते हैं, क्या कहते हैं यहाँ पर, आयुर हरति वही पुंसान उद्यन
अस्तंत जन असौ, इसलिए ये सूरज नहीं ये काल है, ये हमारी सारे समय को ये नष्ट कर रहा है सारे समय को। लेकिन किसका समय को ये नष्ट नहीं कर पाता है? बोले तस्सरिते जम क्षणम नीत उत्तम श्लोक वार्ताया। जितना समय उत्तम श्लोक भगवान के नाम हाँ जिनको उत्तम श्लोक से जिनकी गुणगान करते हैं हैं, इसलिए ऐसे जो उत्तम श्लोक जो भगवान की कथा में कीर्तन में भजन में कब जितना समय हमारी उसमें लग जाती है उतना समय ही बच जाती है और सारे समय हमारी नष्ट हो जाता है। तब इसी श्लोक गोबर में श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने बहुत बढ़िया टीका बनाए, बहुत अच्छे उन्होंने टीका बताए हैं, एक एक शब्द को उन्होंने बड़ी अच्छी बात बताई। फिर उन्होंने क्या बताया फिर हम इसको कल सुनेंगे, विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर क्या बोलते हैं। ठीक है, बोले वंशाकल दुर्भ कृपा सिंधु भय वच पत्ता नाम पावने भो।